फ्रेंड्स, मैंने अपने चैनल के लिए ये एक शो पीस बनाया है जिस पर मेरे चैनल का खुद का नेम लिखा हुआ है। और इस शो पीस को मैंने लेज़र एनग्रेविंग और 3D प्रिंटिंग की हेल्प से बनाया है। तो इस वीडियो में मैं यही डिस्क्राइब करने जा रहा हूँ, यही दिखाने जा रहा हूँ, पूरी प्रोसेस दिखाने जा रहा हूँ किस तरह से इसको डिज़ाइन किया है। लेज़र एनग्रेविंग की करके, लेज़र एनग्रेविंग जो है वो एक्रिलिक पर की गई है और बाकी पार्ट्स 3D प्रिंट किए गए हैं। आफ्टर लेज़र एनग्रेविंग एंड 3D प्रिंटिंग सभी को असेंबल किया गया और फिर कुछ इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम्स भी इसमें फिट किए गए हैं। तो इस वीडियो में हम कंप्लीट इसकी फैब्रिकेशन प्रोसेस देखने जा रहे हैं।